वेलकम डियर स्टूडेंट्स, मैं अभिनंदन कुमार जाता आप लोगों का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल एस के मैकेनिकल इंजीनियरिंग पे। तो दोस्तों, इस लेसन में हम लोग देखेंगे मिग वेल्डिंग टेक्निक को, मेटल इनर्ट गैस वेल्डिंग टेक्निक को। इससे पहले हम लोगों ने दो वीडियो टेक्निक और देख रखा है। सबसे पहले में हम लोगों ने सारा बेसिक चीज़ें देख रखा है पहला वीडियो में। यदि नहीं देखा आप लोगों ने उसको भी जाकर देखिए। उसके बाद सेकंड वीडियो हम लोगों ने टिक देखा था टंगस्टन इनर्ट गैस वेल्डिंग को। ठीक है, तो हम लोग देख रहे थे हाँ सील्ड गैस वेल्डिंग टेक्निक। तो उसमें एक टेक्निक देख चुके हैं। इससे पहले हम लोगों ने जो न्यूमेरिकल्स वगैरह होता था उसको हम लोगों ने पहले ही वीडियो में देख लिया था। तो आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा है तो उसको भी जाकर देखिए। और मैं अपना इंट्रोडक्शन भी दे रख चुका था। मैंने अपने वीडियो में बार बार बोला करता था कि मैं प्रोडक्शन बहुत अच्छा है, मेरा बहुत स्ट्रॉन्ग टॉपिक है और आपका आ गया है प्रोडक्शन का, मैं पढ़ाना शुरू कर चुका हूँ। तो यदि आप लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया मेरे चैनल को तो सब्सक्राइब कर लीजिए। प्रोडक्शन से मैंने चूँकि बीटेक कर रखा है, ठीक है, बीआईटी मिश्रा जो कि प्रोडक्शन इंजीनियरिंग के लिए काफ़ी फेमस है, वहाँ से मैंने बीटेक कर रखा है। उसके बाद मैंने प्रोडक्शन इंजीनियरिंग से भी गेट क्वालिफाई कर रखा है। ठीक है, उसके अलावा मैं खुद एक विश्वकर्मा परिवार से बिलोंग करता हूँ और वेल्डिंग वगैरह मेरे बचपन से मैंने देखते आया हूँ। मैं कैसे वेल्डिंग होता है, क्या डिफेक्ट्स आता है, क्या होता है, तो ये मैं बचपन से देखते आया हूँ। तो मुझे इस पर ऐसे भी थोड़ा सा नॉलेज है क्योंकि मैं बचपन से देखता आया हूँ। तो ऑब्वियस सी बात है क्योंकि वो मेरे खून में है वेल्डिंग वगैरह, तो इस कारण भी मुझे इसके बारे में नॉलेज है। तो एक बार तो यहाँ पे देख रहे हैं चूँकि एग्जाम नज़दीक आ गया है आरआरबी जेईई का, उसमें काफ़ी प्रोडक्शन का बहुत स्ट्रॉन्ग पोर्शन है तो मुझे बनाना पड़ा। मैं काफ़ी डिले कर रहा था पर मुझे अब बनाना पड़ा क्योंकि प्रोडक्शन काफ़ी ज़्यादा है। उसमें 3-4 चैप्टर लगता है, उसने प्रोडक्शन ही स्पेशली लिख रखा है। ठीक है, और सब कुछ पहले से ही बना हुआ है। ठीक है, मशीनिंग वगैरह का मेरे वीडियो पहले ही बने हुए थे। एस के मैकेनिकल इंजीनियर का नीचे जो नाम आपको दिख रहा होगा वीडियो के नीचे, उसको क्लिक कीजिए, मेरे प्लेलिस्ट में जाइए, उसमें प्रोडक्शन 3-4 करके लिख ढेर सारे बना रखे हैं। मैंने पहला वीडियो इसी पर था। ठीक है, तो उसको आप देख सकते हैं। मेट्रोलॉजी पे बहुत सारे चीज़ लोग पूछ रहे हैं कि यह प्रोफाइल प्रोजेक्शन मेथड क्या है, शैडो प्रोजेक्शन मेथड क्या है, कैसे हम इससे मेटल का इंस्पेक्शन करेंगे, कि मशीन का इंस्पेक्शन करेंगे, सारी चीज़ बना हुआ है। इसको ऑप्टिकल कंपरेटर उसी को कहते हैं। ठीक है, उसी पर बना हुआ है पूरा मेट्रोलॉजी में, पूरा जितना चीज़ मेंशन है ना सब पहले ही बना हुआ है। तो उसको भी आप लोग जाके देख सकते हैं। ठीक है, सब कुछ बना रखा है। अब कास्टिंग बना रहा था तो कास्टिंग सिलेबस में है ही नहीं जेईई के सिलेबस में, आरआरबी जेईई के सिलेबस में। ठीक है, पर ये वेल्डिंग टेक्निक आपका है, काफ़ी डिटेल में है, तो उसको हम लोगों ने एक एक करके देख लेते हैं। काफ़ी कुछ देख लिया था हम लोगों ने। तो यदि आप लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए। बेल आइकन को इसलिए क्लिक करना है आपको ताकि जैसे एग्जाम आता है तो देखो मैंने बताया कि मेरा वीडियो यहाँ पे है, तो ये सब चीज़ें आप लोगों को पता लगेगी। ठीक है, यदि आप क्लिक करके नहीं रखोगे नोटिफिकेशन आएगा, आपको पता भी याद भी नहीं आएगा कि आपको यहाँ पर वीडियो रहता है, आपको देखना है। ठीक है, तो वो चीज़ आपको पता तभी लगेगा जब आप बेल आइकन को क्लिक करके रखिएगा, तुरंत नोटिफिकेशन आ जाएगा आपके पास कि इस चीज़ का वीडियो अपलोड हो गया है। या उसमें सबसे पहले मैं यही बताता हूँ कौन कौन से वीडियो मैंने ऑलरेडी बना रखा है, कहाँ पे मिलेगा आपको, उसके लिंक क्या है, वो सब चीज़ें मैं वहीं पे बताता हूँ। ठीक है, अब बिना समय गंवाए हुए मैं स्टार्ट करते हैं मेटल इनर्ट गैस वेल्डिंग को। चलिए समय नहीं गवाते हैं। मेटल इनर्ट गैस वेल्डिंग नाम से ही क्लियर कि इसमें भी इनर्ट गैस हम फ्लो कराएंगे, जैसा टिग में कराते थे। दोनों टेक्निक उसी के अंदर में आता है, सील्डेड गैस वेल्डिंग टेक्निक में। ठीक है, सील्ड क्यों करते हैं उसमें भी मैंने क्लियर किया था उस वीडियो में भी, पिछले वाले वीडियो में भी, क्योंकि हम वेल्डिंग करते हैं वहाँ पे बहुत ज़्यादा हीटिंग जोन होता है, वहाँ पे टेम्परेचर काफ़ी हाई होता है और मेटल है तो मेटल एटमॉस्फेयर के ऑक्सीजन से हाई टेम्परेचर पर रिएक्शन करके उसका ऑक्साइड बना लेगा और सारा मेटल बर्बाद हो जाएगा। ठीक है, तो हम ये नहीं चाहते हैं। तो जब वेल्डिंग कर रहे होते हैं तो वहाँ पर हम एक इनर्ट गैस इन्वायरमेंट देते हैं, चारों तरफ से सील्डिंग देते हैं ताकि वो जो वेल्डिंग जोन है वो एटमॉस्फेयर के ऑक्सीजन से कांटेक्ट में ना आए। ठीक है, इसके नाम याद रखिए, इसको मिग भी कहते हैं और इसको SMAW भी कहते हैं। ठीक है, तो यह आपको याद रखना है। नेक्स्ट इसमें पॉइंट भी चलते हैं। आर्क इज प्रोड्यूस्ड बिटवीन अ कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड एंड वर्क पीस। तो वहाँ ध्यान रखिए चूँकि टिग था वहाँ पे टंगस्टन था, टंगस्टन कंज्यूमेबल नहीं होता है, उसके मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा हाई होता है, तो वहाँ पे वो नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड था। और यहाँ पे बस मेटल इनर्ट गैस वेल्डिंग में सब चीज़ वही है, बस यहाँ पे टंगस्टन नहीं है तो यहाँ पे कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड होगा। ठीक है, इसको टिग और मिग को एक साथ पढ़िए, एक साथ याद रखिए। ठीक है, टिग में टंगस्टन होता है वो कंज्यूमेबल नहीं होता है, वहाँ इलेक्ट्रोड कंज्यूमेबल नहीं है, यही चीज़ पूछा जाता है। और मिग में क्या होता है, इसमें कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड होता है, यहाँ पे कंज्यूम होता है। कंज्यूम मतलब वो पिघलता है, वो गलता है। ठीक है, नेक्स्ट electrode will be in the form of wire and it will be continuously feed to the workpiece through the roller। तो ऑब्वियस सी बात है, कंज्यूम हो रहा है तो कंटिन्यूसली उसका सप्लाई भी चाहिए, तो रोलर के थ्रू कंटिन्यूसली उसका सप्लाई
होता रहता है, ये आपको भी याद रखना है। ठीक है, यहाँ फिगर अच्छे से नहीं आया, कोई बात नहीं, चूँकि एग्जाम है तो जो भी मिला मुझे फिगर वो मैंने बना दिया। फिर भी हम लोग जब मुझे समय मिलेगा तो मैं और भी अच्छे से डिटेल में प्रोडक्शन के बनाऊंगा वीडियो, वहाँ पे हाथ से बना हुआ मैं फिगर यहाँ पे डालूंगा। यहाँ पे मुझे जहाँ से जो जो मिला है उसको मैंने ऐड कर दिया है। ठीक है, तो इसको देखते हैं। क्योंकि ये कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड है तो ऑब्वियस सी बात है, इसमें क्या करना पड़ेगा, आपको ये वायर के फॉर्म में कंटिन्यूसली इलेक्ट्रोड को फ्लो कराते रहना है, कंटिन्यूसली फीड कराते रहना है। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट है मूवमेंट ऑफ रोलर कैन बी कंट्रोल बाय यूजिंग सर्वो मैकेनिज्म। सर्वो मैकेनिज्म पढ़ा होगा आपने टॉम में, टॉम में आपको टॉम का भी मैंने वीडियो बना रखा है, तो अगर नहीं पढ़ा है तो जाकर देख लीजिए टॉम की वीडियो, उसमें सर्वो मैकेनिज्म मैंने बता रखा है। सर्वो मैकेनिज्म से यूज होता है, इसमें फीड किया जाता है। ठीक है, मैं यहाँ पे डिटेलिंग नहीं करूँगा सर्वो मैकेनिज्म क्या है। ठीक है, यहाँ पे आएगा भी यही कि रोलर से हम जो फीड करते हैं इलेक्ट्रोड को, जो इलेक्ट्रोड वायर जो यूज करते हैं उसको फीड करते हैं, वहाँ पे कौन सी मैकेनिज्म यूज होता है, तो वो सर्वो मैकेनिज्म है। ये भी आपको पूछा जा सकता है। इट इज अ ऑटोमेटिक वेल्डिंग टेक्निक है ये। ठीक है, ये बहुत ज़्यादा ऑटोमेटिक होता है, ऑटोमेटिकली ये फीड होता रहता है, ऑटोमेटिकली आगे की ओर मूव करता रहता है। इलेक्ट्रोड जो होता है आगे की ओर मूव करता रहता है, उसमें जो वायर है, ठीक है, सॉलिड वायर इलेक्ट्रोड जो कि अंदर है, देखो इसके अंदर यहाँ पे है, वो अंदर से फीड होके यहाँ पे आता रहता है, गलता रहता है, बाहर एक रोलर रहता है, उसमें ये लगा रहता है, वहाँ से वायर कंटिन्यूसली सप्लाई हो रहा होता है, वहाँ पे सर्वो मैकेनिज्म लगा रहता है ताकि वो कंटिन्यूसली सप्लाई होता रहे। ठीक है, नेक्स्ट है लिक्विड मेटल इन द बेल्ट पुल कैन बी प्रोटेक्टेड बाय प्रोवाइडिंग इनर्ट गैस एटमॉस्फेयर। ये तो नाम से ही क्लियर है कि इनर्ट गैस एटमॉस्फेयर होता है, और क्यों होता है मैंने शुरुआत में ही बता दिया था। ठीक है, तो यहाँ पे जो लिक्विड बेल्ट मेटल पूल होता है, जो गला आपने हीट दिया तो मेटल वहाँ पे गला है, मेटल मेल्ट हुआ है, तो वो मेल्ट जो हुआ है उसको हम प्रोटेक्ट करते हैं एटमॉस्फेयर से, और उसके लिए हम इनर्ट गैस इन्वायरमेंट बनाते हैं। तो इनर्ट गैस भी यहाँ पे फ्लो होता रहता है। देखो चारों तरफ से इनर्ट गैस एटमॉस्फेयर बना हुआ है, देखो सिल्डिंग गैस लिखा हुआ भी है, सिल्डिंग गैस, ये गैस नोजल है, जो गैस आप यहाँ से फ्लो कराओगे ना, यहाँ पे वायर भी फ्लो कराओगे, गैस भी फ्लो कराओगे, तो गैस नोजल, एक नोजल के थ्रू आप गैस को फ्लो कराओगे। यह वायर गाइड एंड कॉन्टैक्ट ट्यूब, ठीक है, वो रहता है, अरेंजमेंट रहता है ताकि आराम से फ्लो करा सकें। यह है करंट कंडक्टर। ठीक है, उसके बाद सोल्डिफाइड वेल्ड मेटल, ये सब तो बना रखा है, मोल्टन मेटल, मोल्टन वेल्ड मेटल, जो मोल्टन मेटल उसी पे चारों तरफ हमको शिल्डिंग चाहिए होता है। ठीक है, तो ये सब टेक्निक, ये सब चीज़ें है इसमें। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट है आपका DCRP और AC पावर सप्लाई यूज्ड फॉर द वेल्डिंग ऑल द मटेरियल्स विद अ हाई रेट वेल्डिंग करंट। तो ये भी पूछा जाता है DCRP डायरेक्ट करंट रिवर्स पोलैरिटी। ठीक है, तो डायरेक्ट करंट रिवर्स पोलैरिटी यूज होता है इसमें, या फिर AC पावर सप्लाई यूज होता है। ठीक है, फॉर वेल्डिंग ऑल द मटेरियल विथ अ हाई रेट वेल्डिंग करंट। ठीक है, तो बहुत ही तेज़ी से वेल्डिंग इसमें हो सकता है, बहुत तेज़ी से वेल्डिंग होता है इसमें। DCRP करंट यूज होता है, डायरेक्ट करंट रिवर्स पोलैरिटी इसमें इस्तेमाल में आता है, ये भी आपको याद रखना है, उसमें वो भी पूछा जाता है। ठीक है, और मैं क्लियर करूँगा कभी, यहाँ पे तो बस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आएंगे तो इसको ऐसे ही देखते चले। फिर हम लोग, चूँकि मुझे पूरा पिक्चर बना के क्लियर करना पड़ेगा, डायरेक्ट रिवर्स पोलैरिटी क्या होता है, रिवर्स पोलैरिटी क्या, मतलब DC रिवर्स पोलैरिटी है, DC स्ट्रेट पोलैरिटी है, तो ये सब हम लोग देखेंगे कभी और उसको समझेंगे क्या होता है, उससे क्या फ़ायदा होता है, क्या नुकसान होता है। कभी फिर से मैं वीडियो बनाऊंगा तो उसमें मैं इस चीज़ को मेंशन करूंगा। यहाँ पे हम लोग मिग के बारे में देख लेते हैं। पूछेगा तो वही पूछेगा जो डायरेक्टली ऑब्जेक्टिव में क्या कैसा पोलैरिटी यूज होता है वो पूछेगा। ठीक है, तो वो तो आप लोग याद करके भी लिख सकते हो। 6 देखते हैं। दिस टेक्निक कैन बी यूज्ड फॉर वेल्डिंग ऑफ मटेरियल्स हैविंग थिकनेस ग्रेटर देन 5 mm। 5 mm से ज़्यादा रहेगा तभी ये जनरली इस्तेमाल में आता है। एंड हाई मेल्टिंग मटेरियल्स कंपेयर टू टिक वेल्डिंग। तो ऑब्वियस बात है, यहाँ पे मटेरियल आपको हाई मेल्टिंग पॉइंट वाले मटेरियल रह सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे खुद इलेक्ट्रोड को ही पिघलना है, इलेक्ट्रोड को ही मेल्ट होना है। तो यहाँ पे आप हाई मेल्टिंग पॉइंट वाले भी मटेरियल को वेल्ड कर सकते हैं, पर वहाँ पे नहीं कर सकते। वहाँ पे जनरली हमको लो टिक के तुलना में, टिक में ऑब्वियस बात है मिग के तुलना में थोड़ा सा लो मेल्टिंग पॉइंट वाले मटेरियल ही बिल्ड होते हैं। ठीक है, जनरली हम एल्युमिनियम के लिए जनरली यूज करते हैं, जो कि मेल्टिंग पॉइंट बहुत ही कम होता है। ठीक है, वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हम लोगों ने देखा था, उस वीडियो को भी जाके देखिए आप। ठीक है,
इस पिक्चर को आपने समझ लिया। एप्लीकेशंस इसके देख लेते हैं। इट इज यूज्ड फॉर वेल्डिंग ऑफ एल्युमिनियम, मैग्नीशियम, कॉपर एंड इट्स एलॉय इन ऑटोमोबाइल्स, एरोस्पेस एंड स्पेसक्राफ्ट इंडस्ट्रीज। तो ये भी मिग भी इसमें इस्तेमाल में आता है, ऑटोमोबाइल्स के बिल्डिंग में इस्तेमाल में आता है, एरोस्पेस में इस्तेमाल में आता है और स्पेस इंडस्ट्रीज में ये इस्तेमाल में आता है मेटल इनर्ट गैस वेल्डिंग टेक्निक। चलिए इस लेसन में हम लोग इतना ही रखते हैं। इस लेसन में बहुत हो गया, मिग वेल्डिंग के देख लिए। इसके अलावा हम लोग अगले लेसन में देखें प्लाज्मा आर्क गैस वेल्डिंग को हम लोग इसको भी कहते हैं, PAW कहते हैं, प्लाज्मा आर्क वेल्डिंग। इसको हम लोग अगले लेसन में देखेंगे। तो यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए और इसको शेयर जरूर कीजिए। व्हाट्सएप, ट्विटर, जहाँ पे भी आप हैं, फेसबुक, वहाँ पे इसको शेयर करें और अवश्य ही शेयर करें, क्योंकि यही मोटिवेट करेगा और इसी से हमें मोटिवेट होता हूँ कि आगे मुझे वीडियोज बनाने हैं या नहीं बनाने हैं। ठीक है, तो अगर आप चाहते हैं कि मैं इसको फिनिश करूँ तो इसको शेयर जरूर कीजिए। कुछ अच्छे कमेंट्स आते हैं जिससे मोटिवेशन मिलता है कि यार मैं जो काम कर रहा हूँ उससे कुछ लोगों का फ़ायदा भी हो रहा है, वरना ऐसे ही काम करने में मज़ा नहीं आता है कि कोई देखने वाला ही नहीं है तो बनाने से क्या मतलब। ठीक है, तो ज़रूरतमंदों तक पहुँचाएँ। दान तभी सफल होता है जब उसको ज़रूरतमंदों तक वो पहुँचे। ठीक है, तो आप लोगों का फ़र्ज़ बनता है कि आप इसे पहुँचाएँ। मैं जहाँ तक हो सकता था पहुँचाता हूँ, बाकी आपका काम है कि आप जिन बच्चों को जानते हैं जो कोचिंग वगैरह नहीं कर पा रहे हैं, किसी तरह से घर पे बैठ के तैयारी कर रहे हैं, उन लोगों को ये बताइए और उनको ये सब दिखाइए। बहुत लोगों को पता ही नहीं है कि कौन सा है, क्या लिंक है, ढूंढ ढूंढ के परेशान हैं, इधर उधर कोई वीडियो में फंस जाते हैं। और ये यहाँ जो वीडियो बना हुआ बिल्कुल टू द पॉइंट बना हुआ है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ही। ठीक है, ज़्यादा इधर उधर मतलब बहुत सारा चीज़ें हमने पढ़ लिया। अब यही इसी का बुक में पढ़ने जाओ 2-3-10 पेज होगा पढ़ने के लिए। ठीक है, तो उसमें बेकार में पढ़ के समय बर्बाद करोगे। यहाँ पे टू द पॉइंट जो जो एग्जाम में आया है, आएगा, आ रहा है, वही सब चीज़ें दिया गया है। ठीक है, तो ये बहुत ही कॉम्पैक्ट है, टू द पॉइंट है। आपके पास इतना समय भी नहीं होता, मैं समझ सकता हूँ। बहुत सारी परेशानियाँ होती है, जॉब लग नहीं रहा है, बहुत सारे और भी घर की परेशानियाँ, सब लोग ताने मार रहे हैं। तो एकदम टू द पॉइंट आपको मैंने बता दिया है ताकि एग्जाम में जाने से पहले आपको चीज़ें पता हो। तो थोड़ा सा आप भी, इतना मैं केयर करता हूँ आपका, तो थोड़ा आप भी इसको शेयर वेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। इस लेसन में हम लोग इतना ही रखते हैं। थैंक यू।